अगर आप खांसी की समस्या से परेशान हैं और न्यू ग्लाइकोडीन सिरप का इस्तेमाल कर रहे हैं या करना चाहते हैं तो वेलकम टू माय चैनल। न्यू ग्लाइकोडीन सिरप क्या है, कैसे काम करता है, इस सिरप की प्राइस, उपयोग, फायदे, साइड इफेक्ट के बारे में बात करेंगे। मेरे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो इस वीडियो को आप जरूर लाइक करें। आइए सबसे पहले हम बात करते हैं इसकी प्राइस की। न्यू ग्लाइकोडीन सिरप 100 ml की बॉटल एक 119 रुपए की है। ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर्स में मिल जाएगी, लेकिन इस सिरप का इस्तेमाल डॉक्टर की सलाह से करना चाहिए। न्यू ग्लाइकोडीन सिरप एलेम्बिक फार्मा द्वारा बनाई गई एक सिरप है। इसका मुख्य इस्तेमाल आमतौर पर सूखी खांसी, दर्द वाली खांसी से राहत पाने के लिए, छुटकारा पाने के लिए किया जाता है। न्यू ग्लाइकोडीन सिरप एक खांसी और सर्दी की दवा है। खांसी, गले में बेचैनी और छींक, नाक बहने जैसी एलर्जिक स्थितियों के कारण जो खांसी होती है, उसके इलाज के लिए इस सिरप का उपयोग किया जाता है। इस सिरप में क्लोरफेनिरामाइन और डेक्स्ट्रोमेथार्फन एक्टिव तत्व है। क्लोरफेनिरामाइन एक एंटी एलर्जिक दवा है और डेक्स्ट्रोमेथार्फन खांसी को दबाने वाली। ये सिरप कैसे काम करता है? हिस्टामाइन जैसे प्राकृतिक पदार्थ हमारे शरीर में जारी किए जाते हैं जो एलर्जी के लिए जिम्मेदार होते हैं, जैसे छींक आना, नाक बहना। क्लोरफेनिरामाइन इन पदार्थों के प्रभाव को ब्लॉक करता है और ठंड के लक्षणों में राहत प्रदान करता है। और डेक्स्ट्रोमेथार्फन खांसी को दबाकर खांसी से राहत प्रदान करता है। न्यू ग्लाइकोडीन सिरप का उपयोग सूखी खांसी के इलाज के लिए इसका उपयोग किया जाता है। ये दवा मस्तिष्क में मौजूद खांसी के केंद्रों पर सीधे काम करती है। इस प्रकार गले में बेचैनी से राहत देकर और एलर्जी की स्थितियों के कारण होने वाले स्रावों को साफ करके एयरवे पैसेज में सुधार करके काम करती है। न्यू ग्लाइकोडीन सिरप का इस्तेमाल मामूली गले और वायु मार्ग में बेचैनी के कारण छींक आना, खांसी या बहती नाक से कम समय में राहत पाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, जो सामान्य जुकाम और अन्य एलर्जी के दौरान होता है। न्यू ग्लाइकोडीन सिरप के साइड इफेक्ट: चक्कर आना, सुस्ती, सिर दर्द, जी मितलाना, उल्टी। न्यू ग्लाइकोडीन सिरप का इस्तेमाल करने का सही तरीका: इस दवा का इस्तेमाल डॉक्टर की सलाह से करना चाहिए। बगैर डॉक्टर की सलाह से इस दवा का सेवन ना करें। उपयोग करने से पहले इस बॉटल को अच्छी तरह हिला लें। अगर मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगे तो इस वीडियो को आप लाइक करिए, वीडियो को आप शेयर करिए और मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करिए, ताकि आपको आने वाले समय में इसी तरह हेल्थ रिलेटेड जानकारियाँ मिलती रहे।